क्या आप जानते हैं लब क्या है? लब एक प्रकार का साउंड है जो हमारे हार्ट अर्थात हृदय के द्वारा उत्पन्न होती है। जब हमारी हृदय की बीच पाई जाने वाली वाल्व्स खुलती हैं तो उनसे जो साउंड उत्पन्न होता है उसको हम बोलते हैं लब। और उनके द्वारा जो ब्लड कोशिकाओं में पहुँचता है या शरीर के अन्य भागों में जाता है, तो वो ब्लड वापस न आने पाए इसलिए हृदय की जो वाल्व होती हैं वो बंद हो जाती हैं। और जब बंद होती हैं तो उससे जो साउंड आती है वो डब साउंड आती है। इस तरह हार्ट भी हमारा साउंड करता है जिसको हम कहते हैं भाई आपकी जो आवाज़ आनी चाहिए दिल से आनी चाहिए। तो वो जो साउंड है वो क्या है? लब डब लब डब लब डब। और यही साउंड हमारा डॉक्टर आपके स्टेथोस्कोप के द्वारा सुनता है, तो पता करता है कि एक्चुअल में आपकी हार्ट बीट नॉर्मल चल रही है या फिर आप बीमार हैं या आपको कोई न कोई सदमा लगा हुआ है। तो देखने के लिए जुड़े रहिए रुठैया क्लासेस के साथ और वीडियो को शेयर लाइक कमेंट करना ना भूलें।